developing tons of cover for him to work with. Absolutely. I will tell you, Seoul is doing everything they can to defend against this top esports push. They've been playing it very well. Oh. Yet again, Elite Gaming with no cover, and just Grass is putting in work. Marco tried to stop him. He goes down. Queso been a bit of a spoiler throughout the tournament here today. We do see them drop. Four teams left, but 13 people alive. Viper gets the knock there on top esports. He's gonna make that big push. We see KK Skirt trying to prepare. He's watching the top. He doesn't even care what's happening behind him. Viper trying to figure out how to come up. He gets knocked down on the rocks just a little bit. Has to switch out to the left side. Wait, did he get KK Skirt? He's still up. Throws up the smoke. They're just trying to find a way to move away from the blue wall. White Cat goes down, and KK Skirt, last man standing for top esports right now. Seoul looking strong. Seoul's got the smoke wall. If they can get KK Skirt out and take that box, they're in a good position. But KK Skirt ain't scared of nothing. He does take one down, but Viper returns it. That'll be the end, and Seoul in the pole position to take this. Orange 2 with one knocked. A couple of our teams with three players as well. Never mind, Orange go down 2-2 as they do get that one confirmed. So now things are starting to get a little bit more chaotic as the circle shifts closer. A lot of our teams all grouped together on either side of this, left and right-hand sides of the zone, both full of teams. 4AM are actually going for a push up onto Seoul. Yeah, this 4AM Seoul fight is going to be deadly. 4AM got the first knock onto Amman, and as soon as that comes out, they start moving. Seoul still haven't managed to pick up Amman, and 4AM, they smell blood in the water at the moment. They're moving. This is going to be a 2-2 split engagement for them. They're going to split off now as they've got the surround. How are Seoul going to react to this? It doesn't look like very well. No, they get the first knock in the fight, but there's going to be trades coming out. As Seoul is wiped out with an instant. Yudu from the flank managed to pick them up. Three kills away. Only one man on the opposing side. It's going to be a 1v1v1 against Indian Tigers, top esports, and also the remaining member of XQuest F. And we saw Prince, he took a bit of damage, I believe, from a grenade, but he was able to revive himself up. Who's going to come out on top? As you correctly point out, it's a 1v1v1 for the final chicken dinner of the preliminary finals. Powerboy being a powerhouse for his XQuest F team in this preliminary finals. There's a reason why they're in second place, but he's thrown out smoke grenades because he has to make his way through to the circle. Recognize that. Okay, so now it's going to come down between Fireboy and Powerboy as Fireboy comes out on top. And now this is Prince's opportunity. Although on a side note, Fireboy took no damage. Top esports, they're going for the move. Fireboy picking up a 1v1 against Prince. That's what they're looking for. Prince going to be jumping. Indian Tigers, they're coming back on top and secure. We're moving on again. And the Spanner is really getting a lot of information here too. And 4AM were very aggressive last game. And sure, if he could time these nades, he could with these nades. Oasis not on full health. And that nade looks good. It is going to claim Rodak. Oasis now under a lot of pressure to get dropping very, very low. That second nade has claimed Oasis. So now there are two members of Fnatic on the deck. And it looks like there's not going to be enough time to pick them back up. Scout poking Spanner, and he does get the trade. Spanner is very far forward though, so maybe 4AM decided to give him up, but he has been good for two. Svenova ne pick off kiya Yasha ko, and ab Seoul ke player spot ho chuke hain Svenova ke samne, and yahan pe Regaltos se pick off kiya Svenova ko. 4AM ke Zinhe ne koshish ki points ko lene ka, wahan pe Regaltos se confirm kiya Svenova ko. Meanwhile wahan pe Paraboy ne scout ko eliminate kiya, Regaltos se wahan pe Zinhe ko pick off kiya, and 4AM ke Suk last serving man hai. Seoul versus 4 angry man, and yahan pe Seoul ke charo players pushing karenge. Ek nade aata hua wahan pe 4AM, Suk ne Regaltos ko pin karke rakha. Regaltos yahan pe shot lene ki koshish kar raha hai. Aman bilkul close se aate hue, and yahan pe 4AM angry man kal dikha payenge M16 द्वारा, बट यहाँ पे 4AM के सुख स्प्रे डाउन करते हुए टीम सोल के ऊपर, एंड देखते हैं यहाँ पे अमन और वाइपर उतर चुके हैं, बट यहाँ पे फिनिश ऑफ कर दिया पूरी की पूरी है, एंड ओनली बुशेस का कवर, एंड स्वानोवर ने यहाँ पे रौनक को कर दिया है नॉक. तो टीम फनाटिक फिर से रोटेशन के दौरान पकड़ती हुई, एंड इस बार टीम स्काउट ने यहाँ पे हाउएवर 4AM के सुख को नॉक कर दिया. स्काउट कमिंग विद द सेकंड नॉक ऑन टू वर्ड्स 4AM हसाकी. तो देखते हैं यहाँ पे एश ऑलरेडी आ चुके हैं, रौनक को बचाने की कोशिश करेंगे. जिनिए यहाँ पे कवर फायर देने के लिए जा रहे हैं, यहाँ पे स्काउट की तरफ स्प्रे डाउन करते हुए, बट स्काउट यहाँ पे हसाकी को फिनिश ऑफ करते हुए. देखते हैं यहाँ पे स्वानोवा और स्क्वाड के बीच में फाइट होने वाला है, एंड जिनिया यहाँ पे नेड फेंकते हुए रौनक की तरफ. देखते हैं यहाँ पे क्या उनको फिनिश ऑफ कर पाएंगे. ऐश आ रहे हैं उनको फिनिश ऑफ आई थिंक रिवाइव देने के लिए, बट जिनिया ने यहाँ पे रौनक को फिनिश ऑफ कर दिया विद एन उजी. तो इस बार यहाँ पे टीम उजी यहाँ पे बखूबी इस्तेमाल करने वाली है. तो देखते हैं यहाँ पे स्काउट ने ऑलरेडी दो नॉक ले लिया, एक फिनिश ले लिया है, तो यहाँ पे 4AM के सुक ऑलरेडी नॉक पड़े. ऐश का क्या रोल होगा, क्या यहाँ से मूव आउट करेंगे, बट जिनिया का स्प्रे डाउन आता हुआ बहुत ही बेहतरीन नॉक विद दैट उजी ऑन टू जी के ऊपर. फनेटिक की टीम
यहाँ पे पुश कर रही है डीके जी के ऊपर एंड लेट्स सी यहाँ पे ये पुश का क्या होता है। सॉरी शायद उन्होंने स्पॉट किया है डीके जी के MLSU को, उन्होंने स्पॉट किया और बिल्कुल एकदम पूरा सा रश गेम प्ले दिखाते हुए जिसकी मैं बात कर रहा था अभी थोड़ी देर पहले की रश गेम प्ले दिखाना पड़ेगा। बाकी स्काउट ने एपीपी पे मोड शिफ्ट किया, नॉक करेंगे, उनके पास गन नहीं है, पूरी तरीके से फिनिश करेंगे पहला किल और एश नीचे आगे साइड निकल चुके हैं, पिस्टल है एश के पास बट फिर भी उनके साथ जा रहे हैं तक पर बस उनको मारना है। पता नहीं क्यों ऐसा क्या मतलब उनको हो गया है कि यहाँ पे इन लोग एकदम वियर्ड पुश कर रहे हैं। डीके जी के यहाँ पे उम्मीदों पे पानी फेरने की पूरी कोशिश की जा रही है, यहाँ पे अकेले फंस गए हैं मैट जीजे पीछे से। आई एम प्रीटी श्योर वहाँ पे ओवेस से डीके जी के क्रेजी को पिकअप किया, मॉक्सिन ने वहाँ पे स्काउट ओपी को पिकअप किया एंड यहाँ पे मैट जीजी का 1v2 हो गया अगेंस्ट रौनक एंड एश एंड यहाँ पे मैट जीजी होल्ड करे अपने टीम के लिए। आई थिंक डीके जी कुड बी द फर्स्ट टीम टू गेट एलिमिनेटेड एंड यहाँ पे सब कुछ चेंज हो जाएगा उनके लिए। बस देखना पड़ेगा, ऐश के पास केवल पिस्टल है बाकी उनके पास कोई भी गन नहीं है, पिस्टल से शॉट लेते हुए ऐश नॉक हो सकते हैं जस्ट 1 or 2 HP पे। मैच जीजी बचे हुए इनके पीछे से शॉट आते हुए, शॉटगन है और पिस्टल से फाइट चलता हुआ, सामने से भी यूज भी चलता हुआ, आगे शॉटगन चलता हुआ, रौनक डाउन होते हुए अकेले ऐश बचे हुए, उनके पास पिस्टल है कुछ खास है नहीं उनके पास, ऐश भी नॉक आउट हुए 1v2 करते हुए मैच जीजी तक। एंड यहाँ पे मैट जीजी को मैट जी ने फनेटिक के दोनों प्लेयर्स को पिक ऑफ कर लिया एंड आई गेस यहाँ पे डीके जी के बाकी प्लेयर्स क्रेजी और उनको भी एलिमिनेट करते हुए स्काउट यहाँ पे मैट जीजी अकेला अपने टीम के लिए सर्वाइव कर रहे हैं। जाएंगे कहाँ उसी एक कंपाउंड में हो सकते हैं और शायद स्पॉट किया मैट जीजी को और इसी के साथ डीके जी की स्क्वाड में भी एलिमिनेट हो सकती है तक। एंड यहाँ पे स्काउट M416 लेके डीके जी पे रश करने की कोशिश, यहाँ पे देखना होगा उजी निकालते हुए स्काउट एंड इट्स गोना FPP पे स्विच कर चुके हैं, वहाँ पे मैट जीजी को पता है कि उसके सामने प्लेयर आ चुके हैं। यहाँ पे ओवेस को पिकअप करने की कोशिश, यहाँ पे डीके जी को एलिमिनेट करते हुए क्योंकि यहाँ पे वो खाली ओवेस ने वहाँ पे डीके जी के क्रेजी को नॉक किया, कूल भाई ने वहाँ पे ओल्ड भाई को नॉक किया, ओवेस ने वहाँ पे क्रेजी को कंफर्म किया, फनेटिक यहाँ पे एक चिकन डिनर की ओर बढ़ गया, 3v2v1 का सिचुएशन है एंड यहाँ पे बहुत ही प्यारा अपॉर्चुनिटी है फनेटिक के पास, उनके पास एक माइनर एडवांटेज है, उनके सामने एक्सट्रा फॉर डीके जी है एंड यहाँ पे अगर फनेटिक के चिकन डिनर ले लेते हैं उन लोग पॉसिबल में एक बार में टॉप 5 स्पॉट की तरफ जाएंगे। एंड देख सकते हो कितने ज्यादा अच्छे स्प्रेड आउट है प्लेयर्स, इस बार थोड़ी सी संयम में लग रही है टीम फनेटिक, दे नो व्हाट दे आर डूइंग एंड यहाँ पे कूल बॉय फाइट लेते हुए टीम डीके जी के प्लेयर्स का गेस का को कंप्लीटली नॉक करते हुए एंड वहां पे फिनिश ऑफ करते हुए पीछे से ओवेस आया पर जिमी ने ओवेस को वहां पे पकड़ लिया था, कूल बॉय को कवर फायर दिया। नाउ इट्स अ 3v2v1 सिचुएशन, रौनक और स्काउट यहाँ पे कोशिश करेंगे जिमी को पिक ऑफ करने के लिए, नीचे से कवर फायर देंगे, ओवेस का रिवाइव होना हल्का मुश्किल लगा, इन लोग यहाँ पे स्मोक कर पाते हैं तो ओवेस रिवाइव होगा, ओवेस का बहुत ही प्यारा अटेम्प्ट था वहाँ पे कुलबाई को लेने का बट जिमी को ओवरलुक किया वहाँ पे उन्होंने, बट आई गेस यहाँ पे ओवेस हील अप हो जाएंगे। डीवीजी के MLSU और XKF के कुलबाई दोनों ही इन दोनों टीम्स को पता है डीके जी और XKF उनके लिए चिकन डिनर रैंक 1 के लिए कितना इंपॉर्टेंट है एंड फनेटिक के लिए चिकन डिनर इंपॉर्टेंट है इफ दे वांट टू मेक इट टू द टॉप 5। वहाँ पे आप देख सकते हो कुलबाई ने कार्ड बस्ट किया बट देन उसका कुछ इफेक्ट नहीं पड़ा, वहाँ पे जिमी इग्नोर कर रहे हैं इस फैक्ट को कि राइट में ओवेस हील अप हो रहे हैं, इनके पास शायद नेट्स नहीं होंगे क्योंकि अगर नेट्स होते तो अभी तक ओवेस वहाँ पे कंफर्म हो चुका होता। बट यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा पोटेंशियल चांस है बट स्काउट यहाँ पे प्ले जोन से नॉक होते हुए एक मेजर डिसअपॉइंटमेंट होता हुआ टीम फनेटिक के खेमे में, बट इट्स नाउ ऑल ऑन टुवर्ड्स रौनक एंड ओवेस बट जिमी ने यहाँ पे ओवेस को भी फिनिश ऑफ कर दिया। टीम एक्स आई थिंक टीम फनेटिक इज डाउन टू देयर लास्ट गाय एंड देखते हैं यहाँ पे कूल बॉय फिनिश ऑफ करते हुए टीम डीके जी के स्वू को एंड अभी इट्स अ 2v2 फाइट बट अभी एक प्लेयर जो है उनके नॉक होके हैं एंड रौनक के ऊपर पूरा जो है जिम्मेदारी आ जाता है तो इट्स अ 1v2 फाइट टीम फनेटिक वर्सेस टीम XQF, देखते हैं कौन जीतता है बट इसी के साथ टीम XQF लेती हुई और एक चिकन डिनर बट वी हैव